Today our topic is redox reaction. This includes reduction as well as oxidation. तो हम लोग आज यहाँ पे oxidation reaction के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे. The definition of oxidation reaction is a chemical reaction where the following phenomena may occur is called oxidation reaction. Addition of oxygen or other electronegative radicals or atoms like oxygen. For example, if this oxygen is added to the zinc, the product is zinc oxide. So this reaction belongs to oxidation reaction. In the same way, removal of hydrogen or other electropositive radicals like hydrogen atom, like when magnesium hydride is decomposed to magnesium and hydrogen, then removal of hydrogen takes place and this is known as the oxidation reaction. Now, reduction reaction. Reduction is just opposite to the oxidation reaction where removal of oxygen and addition of hydrogen takes place. Like HgO split into Hg plus O2 and Mg and H2 reacts with each other to form MgH2. So this is the example of reduction reaction. Now this is the valency list and you must remember these all valencies. Like in the case hydrogen, sodium, silver, these all valencies are written in the form of its charges. Like hydrogen plus 1, barium 2 plus, calcium 2 plus, these are the valencies. And in the same way, if we see about the negative radicals, then the valency of chlorine would be minus 1, valency of the carbonate would be minus 2, oxide would be minus 2. So these are the valency list. You must remember these all valencies and this is used for the redox reaction. Now, what is the oxidizing agent and reducing agent? Remember, these are always reactants and not the product in a chemical reaction. Okay, if the reactant has occurring the oxidation reaction, then that reactant must be reducing agent. And if the reduction occurs with the reactant, it must be oxidizing agent. So now definition of oxidation and reduction in term of electrons. The short form is LIOSER. LIO stands for the loss of electron is called oxidation, while the gain of electron is known as reduction. Now, example, sodium. If sodium loses one electron, then the process is known as oxidation. And if chlorine gains one electron, then the process is known as reduction. So we see that oxidation and reduction may be defined in the term of loss or gain of electron. तो complex redox reaction के लिए हम लोग oxidation number concept का इस्तेमाल करते हैं. तो oxidation number एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट है और इसका रियल एग्जिस्टेंस नहीं है. केवल कॉम्प्लेक्स केमिकल रिएक्शन में कहाँ पर ऑक्सीडेशन होगा और कहाँ पर रिडक्शन होगा, इसको जानने के लिए ही इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं. तो हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर को देखेंगे. यह जो है किसी एक एटम का एक रिलेटिव चार्ज होता है. किसी एक एटम का यह एक रिलेटिव चार्ज होता है किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर में, ठीक है, और वो भी किसी स्ट्रॉन्गेस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम के रेस्पेक्ट में. कहने का मतलब ये हुआ कि कोई भी एक मॉलिक्यूल अगर लीजिएगा तो उस मॉलिक्यूल में जो सबसे इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम होगा उसी के रेस्पेक्ट में सभी एटम्स यानी एक एक एटम्स का ऑक्सीडेशन नंबर निकाला जाएगा. तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी सीरीज है डिक्रीजिंग ऑर्डर में,
इसका नाम है फुनकल ब्रसिक्फ, ठीक है। तो ये जो फुनकल ब्रसिक्फ है इनका जो डिफ़ॉल्ट ऑक्सीडेशन नंबर है इस टेबल में दिया गया है, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान रखें कि हम लोग यहाँ पे सभी का तो देख रहे हैं हाइड्रोजन का प्लस माइनस दोनों दिया गया है। मेटल के केस में हाइड्रोजन हमेशा माइनस वन होगा, लेकिन जितने भी नन मेटल दिए गए हैं उनके रेस्पेक्ट में माइनस वन होगा, क्योंकि ये सबसे लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर का एक एग्जांपल लेते हैं FO2 में, यानी फ्लोरीन डाइऑक्साइड में। जैसा कि हम देखते हैं कि पूरे मॉलिक्यूल का चार्ज जीरो है, ठीक है, और इसमें जो फ्लोरीन है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है ऑक्सीजन की तुलना में, ठीक है। तो इसलिए फ्लोरीन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट होगा वो तो हमें माइनस वन लेना होगा, है ना। और उसी के रेस्पेक्ट में हम लोग जो ऑक्सीजन है उसके एक एटम का ऑक्सीडेशन स्टेट हम लोग एक्स मान लेंगे। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि FO2 में जो F है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन लेंगे, और ऑक्सीजन का दो एटम है तो उसका ऑक्सीडेशन स्टेट 2x होगा, और इन दोनों का नेट जोड़ जीरो के बराबर होगा। हम लोग इसमें x का मान निकाल लेंगे और x का मान 1/2 होगा, यही एक ऑक्सीजन एटम का ऑक्सीडेशन स्टेट होगा FO2 के अंदर में, ठीक है। तो इस तरीका से हम देखते हैं कि फ्लोरीन के रेस्पेक्ट में। अब हम लोग दूसरा एग्जांपल देखेंगे NO2 में। जैसा कि हम लोग देखते हैं कि NO2 का टोटल जो चार्ज है वो जीरो है, और इसमें जो ऑक्सीजन एटम है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है नाइट्रोजन की तुलना में। तो इसीलिए ऑक्सीजन का जो डिफ़ॉल्ट ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू होगा, और उसके रेस्पेक्ट में हम लोग नाइट्रोजन का एक्स मान लेंगे। तो नाइट्रोजन का यहाँ पे एक्स हो गया, और ऑक्सीजन के दो एटम है तो इसका 2 × −2 हो जाएगा, और नेट जोड़ हमारा जीरो हो जाएगा। तो इस प्रकार नाइट्रोजन का जो यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस चार चला आएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग अगला एग्जांपल यहाँ पर लेंगे, और अगला एग्जांपल हमारा अमोनियम आयन है जिस पर पॉजिटिव वन चार्ज है। तो ध्यान रहे इस पर नेट चार्ज प्लस वन है ना, और इसमें नाइट्रोजन जो है वह मतलब ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है हाइड्रोजन की तुलना में, इसीलिए नाइट्रोजन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है −3 लेना होगा, और इसके रेस्पेक्ट में हम लोग हाइड्रोजन का एक्स मान लेंगे। तो यहाँ पे देखें नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट −3 है, 4 हाइड्रोजन है तो उसका 4 × x होगा, और नेट सम +1 हो जाएगा, जिसमें हमें एक्स का वैल्यू +1 निकलेगा, और यही हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट है। अगला एग्जाम्पल हमारा H2SO4 है। तो ध्यान रहे पूरा H2SO4 का जो नेट चार्ज है वो जीरो है, और इसमें जो ऑक्सीजन है वो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, जबकि हाइड्रोजन सबसे कमज़ोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है। तो इसीलिए अगर हम लोग ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे तो −2 लेंगे, और हाइड्रोजन का +1 लेंगे, और S का निकालना होगा हमें, तो क्यों ना हम लोग S के X मान लेते हैं। तो H2 का 2 × +1, S का X आ जाएगा, और ऑक्सीजन का 4 × −2 होगा, और सभी का जोड़ जीरो होगा, समझे। इसके बाद X का वैल्यू +6 आएगा, तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट +6 आ जाएगा। अब अगला एग्जांपल हमारा नाइट्रोजन में है। देखिए नाइट्रोजन का पूरा चार्ज जीरो है, तो इसलिए एक एक एटम नाइट्रोजन का जो होगा उसका ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो हो जाएगा, ओके। अब हम लोग ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के टर्म में हम लोग इसको डिफाइन करना चाहेंगे। तो ध्यान रहे ऑक्सीडेशन रिएक्शन में क्या होता है, इस रिएक्शन में हमेशा ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होता है, जबकि रिडक्शन रिएक्शन में क्या होता है, इसमें ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज होता है। उदाहरण के तौर पर आप यहाँ पर देखते हैं नाइट्रोजन और हाइड्रोजन अमोनिया बनाता है, तो नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, जबकि हाइड्रोजन का भी जीरो है, लेकिन जैसे ही रिएक्शन होता है अमोनिया में नाइट्रोजन का −3 है, हाइड्रोजन का +1 है। तो हम लोग यहाँ पर यह देखते हैं कि नाइट्रोजन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वह जीरो से घट करके −3 होगा, तो इसलिए इस प्रोसेस को रिडक्शन हम लोग बोलेंगे। जबकि
अगर हम लोग हाइड्रोजन के केस में देखें तो इसका ऑक्सीडेशन जीरो से बढ़ करके प्लस वन होगा और इसको हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट बोलेंगे। तो एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दें, क्योंकि नाइट्रोजन में रिडक्शन का प्रोसेस हो रहा है इसलिए नाइट्रोजन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जबकि अगर हम लोग हाइड्रोजन के केस में देखें तो इसके साथ ऑक्सीडेशन का प्रोसेस हो रहा है इसीलिए यह एक रिड्यूसिंग एजेंट है।